घूम के आगे हैं। इनोवा पहुंची है सिर्फ यहाँ पे हम लोगों ने। हाँ जी। अरे भाई जी कुछ जी है नहीं निकलेगी क्यों? हवा कम कर दो ना टायर की। अरे बहुत करती नहीं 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 ओ दोस्त मेरे हाथ बांध। वो अंदर बर्फ थोड़ा सा भी खोल दिया ना, सीधा यहाँ से भी बर्फ आ रही है। देखो जहाँ से थोड़ा सा भी छेद मिल गया ना, वहीं से बर्फ की तेज हवा, बात भी नहीं की जा रही है, इतनी तेज हवा चल रही है ना यहाँ पे। सारे लोग बाहर गए वैसे एक्सट्रीम में वीडियो बना रहे बाहर जाके। ऐसी हवाएं चली हुई, वो भी बर्फ के साथ, मतलब हवा के साथ बर्फ उड़ रही है। इतना ठंड है ना बाहर, इतना ठंड है। मैं तो अंदर ही हूँ गाड़ी में बैठा। अभी थोड़ी देर में देखते हैं इधर परे को जाएंगे ना, जब हवाएं कम हो जाएगी थोड़ी। पर 0 पॉइंट पे तो कुछ ज़्यादा ही हवाएं चल रही थी, वहाँ पे तो आपने देखा ही होगा क्या ही खतरनाक सीन था। तो अभी यहाँ से आगे जाएंगे। चलो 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 चलो। थोड़ी देर के लिए, और यहाँ से हमारे गांव का व्यू भी बढ़िया मिलता है। और नीचे को है मौसम साफ, यहाँ पे ऐसा एक्सट्रीम बर्फ़ हो रही है। कभी कभी तो तूफान आ रहा है, तूफान यहाँ पे बर्फ़ का। ये है अपना गांव नीचे, और कुछ कह नहीं सकते। उधर चला है फोटोशूट बंदों का। ठंड बहुत है गाइस, हम तो निकल रहे हैं अब यहाँ पे। तो ऊपर से भी घूम के आगे हैं। इनोवा पहुंची है सिर्फ यहाँ पे। हम लोगों ने पूरा चक्कर भी काट लिया। अभी ये पता नहीं वो क्या कर रहे हैं, कैसे फंसी हुई इनके पास, मदद की ज़रूरत है या नहीं है ये तो पता नहीं। वो चलो आगे हैं, बताएंगे तो। हाँ जी। अरे भाई जी कुछ जी है यार नहीं निकलेगी क्यों? हवा कम कर दो ना टायर की। अरे बहुत करती गुरुजी, रिम के ऊपर आने वाली है माच बात। क्या करे फिर? ये तो भाई बिल्कुल ही टिक नहीं रही है गड्डी रोड में। काम शुरू कर दिया है काकी ने अपना, जिस काम के लिए एक्सपर्ट है। हवा कम करेंगे टायरों में तब जाके कहीं निकल जाए। है तो पॉइंट ही बोलो खराब इधर है ना। हाँ उतराई वाला है ना सारा, यहाँ से ये नीचे ना ये जो पॉइंट खराब और काका बैठ चुका है अब अंदर, ये निकालेगा मुझे। नहीं नहीं बेटे, नहीं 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 बेटे, रुक जा देख टायर। अरे ये तो घिसटते हुए जा रही है। छोड़ो माँ भाई छोड़ो, रहने दो आप इन लगाओ। हाँ हाँ मैं बोलूँ ठीक है आ रहे हम पत्थर लेके पीछे पीछे। ये देखो गाड़ी कैसे जा रही है। काका एक्सपर्ट है ऐसे तो। निकाल दी बंदे ने। ऐसा तो स्नो राइडर है ये। ऐसा एक्सट्रीम वेदर हो गया ना अभी तो। ये देखो बर्फ खतरनाक वाली लगी हुई है इधर चारों तरफ। काका गाड़ी लेके निकल चुका है आगे, क्योंकि इनसे तो उतर नहीं रही थी। वो जो भैया है ना जाने लगे, इनसे नहीं उतर रही थी। अब ये आगे गोलू यहाँ पे, यहाँ से मैं उतारूंगा आगे कुलापुरा। थोड़ा अंदर से ओए। इतना बाहर से ना ले। उधर से आ गई कैंपर। यहाँ ऐसी स्किट हो रही है ना गाड़ी। चलो मजे से ले जाएगा। काका बैठा हुआ है उसमें। और दिक्कत की बात ये है, क्यों ही ऐसी गाड़ियाँ तो लानी नहीं चाहिए ऐसे टाइम में। अब इनसे उतर नहीं रही थी। काका को रिक्वेस्ट की कि भैया उतार दो, कैसे करके कुछ ना कुछ कर दो। चलो अब उतर जाए, वही बहुत बड़ी बात। ये देखो कैसे जा रही है गाड़ी। चलो वही ये भैया पत्थर तो लगा रहे फटाफट से। यहाँ से तो बहुत रिस्की है इसके लिए यार। मजे से जाइयो काके।
हाँ जा तो ठीक रही है ना, पर ये ब्रेक थोड़ा पकड़ना है, ब्रेक मारा हाँ। है तो ये स्पीड है ना, अभी ये रुक सकता है नहीं इधर देखो तो स्पीड पकड़नी है देखो। यहाँ से भी डेंजर जोन है। देखो यहाँ देखो कैसे जा रही है टेढ़ी गाड़ी। मोरने को डर ना लगना। ओहो हो, और अंदर बैठे हुए 2 कपल, वो बाहर ही नहीं उतर रहे। उतरना चाहिए ना, ऐसे में रिस्क नहीं लेना चाहिए। देखो कैसे कैसे रुक रही है गाड़ी। ये पतला में चौड़ा हो ग्रुप के जमे रे भाई, पत्थर है लगा इसके नहीं सब आ रहा है। मौत का मंजर देख क्या है, कैसा लगा काकी? है ना डेंजर था ना? गई है अरे 1-2 बार ये हुआ मोमेंट। अब जेसीबी आ गई है नीचे से काम करके। ABS होना है इसमें, वो झटके मारने वाला। भैया ऐसे नहीं, लास्ट में आप अगर अरे परे लग जाए तो ऐसा ना कि नहीं यार, ऐसा नहीं है। क्यों हुए काके? ना बर्फ में तो कुछ नहीं कह सकते, गाड़ी कहीं भी जा सकती है। मतलब ऐसे अपने से बचा के होना चाहिए बस। हाँ। बड़ा टफ हो जाएगा यहाँ से नीचे उतर गए चलते चलते उतर गए हैं बंदे। यहाँ नहीं कुछ करे। हाँ देखो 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 देखो। ओ भाई दोनों साइड रहो, दोनों साइड आगे पीछे। नहीं अब मैं चाहिए ओ दोस्त मेरे 8 पानी गाड़ी को चलाना किसी यहाँ से नीचे हटो। यहाँ से तो काका आ चुका है गाड़ी को लाके यहाँ पे। यहाँ से तो अब बर्फ बहुत ही कम है, बहुत कम, मतलब मिट्टी मिट्टी दिख रही है। तो यहाँ पे गाड़ी छोड़ दी है। वो भैया वगैरह पीछे पीछे पैदल आ रहे थे, तो लोग आने लगे हुए होंगे। ये गाड़ी यहाँ रख दी है हमने, खुद आ गए अब नीचे को। हमें भूख लग गई थी ना बहुत, इस करके नीचे मिलेंगे रास्ते में कहीं। पहुँच चुके हैं लड़ोट में, और ऐसी बर्फ़ लग चुकी है ना, अभी तो ठीक ठाक बर्फ़ लग गई है और भूख इतनी कि क्या कहें। तो अभी फ़िलहाल हम लोगों ने क्या मैगी का ऑर्डर दे दिया है। दीपू के होटल में रुके हुए अभी ना, यहाँ पे मैगी खाएंगे, फिर यहाँ से निकला जाएगा। यहाँ पे आगे जली हुई हमारे लिए, यहाँ लकड़ियाँ चुराई जा रही है, सारे काम एक साथ चले हुए हैं। और मेरे पास बैटरी भी खत्म हो गई है। ये मिलो दीपू से। हेलो दीपू। हेलो, कैसे हो? ठीक। भूख खतरनाक वाली लगी है, देखो इसको। तेरे को भी ठीक ठाक भूख लगी हुई है? बनने लगी हुई है, आग हमारी जल चुकी है, बर्फ़ पतली पतली सी होने लगी है। तो सारी चीज़ें साथ साथ हो रही है, बैटरी भी लो हो चुकी है। मैगी आ चुकी है। वाओ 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 वाओ, 2 बंदों की चाहिए, सबकी आ चुकी है मैगी। लाइट भी आ गई है। वाओ, अब मैगी खाई जाएगी, चाय पियेंगे, फिर निकला जाएगा यहाँ से, क्योंकि बाहर माहौल ठंडा हो चुका है। चाय का माहौल बना हुआ है, और कप देखो आप, क्या ही मस्त कप है। सारे लोग अपने अपने काम में व्यस्त चाय पी लेते हैं। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को ये ब्लॉग बहुत पसंद आएगा। लाइक शेयर कमेंट सब्सक्राइब सारी चीज़ें कर लेना। मिलता है नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय।
है।